गुड मॉर्निंग दोस्तों। देखिए, एक विज्ञापन में बिहार सरकार बिहार कर्मचारी चयन आयोग वेटनरी कॉलेज पटना 14 में आवश्यक सूचना दिया हुआ है। देखते हैं इसमें नोटिफिकेशन में क्या दिया हुआ है। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो देखिए हैं इसमें विज्ञापन में क्या दिया हुआ है। देखिए, विज्ञापन संख्या 06060114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा 2014 एवं मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए आयोग द्वारा टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा शीघ्र आयोजित की जाएगी। टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु निम्नलिखित है। पहला पॉइंट, टंकन जांच परीक्षा अंग्रेजी एवं हिंदी कंप्यूटर पर ली जाएगी। दूसरा पॉइंट है, हिंदी टंकन जांच परीक्षा में मंगल फॉन्ट को रिमेंटेन ग्रे कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। हिंदी टंकन जांच परीक्षा में अभ्यर्थियों को 30 शब्द प्रति मिनट की गति 300 शब्दों को 10 मिनट में टंकित करना अनिवार्य है। अंग्रेजी टंकन परीक्षा में टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट्स कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा 35 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट में कुल 350 शब्द टंकित करना अनिवार्य है, यानी कि हिंदी में 30 रखा गया है और इंग्लिश में 35। आशुलेखन जांच परीक्षा में हिंदी श्रुतिलेखन हेतु 80 शब्द प्रति मिनट की गति से कुल 320 शब्दों को 4 मिनट 1 मिनट अतिरिक्त समय पर राम लेखांकन जांच डिडक्शन लेख की अवधि में आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए नोटपट में सांकेतिक लिपि में लिखना आवश्यक होगा। श्रुतिलेखन लेखांक के टंकन हेतु कुल 20 मिनट 2 मिनट अतिरिक्त समय टंकन पर राम करने के पूर्व शुद्धि हेतु दे होगा। अभ्यर्थियों को दिया जाता है कि अहरण सिद्धांत हेतु आयोग की वेबसाइट www.bsac.bis.nic.in का सतत अवलोकन करते रहें। सचिव कर्मचारी चयन आयोग पटना का है। तो ये आपका एक इन्फॉर्मेशन देना था कि जितने भी टाइपिंग मार रहे हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी खबर है कि जल्द ही आपका टाइपिंग होने वाले हैं। तो आपका अगर स्पीड 35 से इंग्लिश में कम हो रहा है तो आप 35 प्लस करें एक्यूरेसी के साथ, और हिंदी में अगर 30 से कम है तो 30 प्लस एक्यूरेसी के साथ करें। और हम लोग जो है अभी तक हम लोग चुप नहीं बैठने वाले हैं जब तक कि बीएसएससी वैकेंसी क्लियर नहीं हो जाता। और आज भी 11 बजे ट्विटर कैंपेन चलेगा। दो चीज़ का चलेगा, एक बीएसएससी उर्दू रिजल्ट क्लियर करने के लिए और उसके साथ ही बीएसएससी 2014 वैकेंसी क्लियर करने के लिए। तो आप लोग ट्विटर कैंपेन में ज़रूर भाग लें और एक दूसरे को रीट्वीट करें दिए गए लिंक से और अपने अकाउंट से ट्वीट करें, तभी जाकर ये वैकेंसी जल्द ही क्लियर होगी। और जिनका टाइपिंग है तो अपना टाइपिंग निरंतर प्रयास करते रहें और कम से कम अशुद्धि यानी कि एरर मारने की कोशिश करें। और स्पीड इंग्लिश में 35 प्लस और हिंदी में 30 प्लस करने का कोशिश करें। तो एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना था। तो अगर आपको अच्छा लगे है तो इसको लाइक करें और सभी दोस्तों का जितने भी बीएसएससी के कैंडिडेट है सभी के पास शेयर करें। धन्यवाद।